अस्सलाम वालेकुम। आज की रेसिपी हमने बनानी है बहुत ही ज़बरदस्त टेस्टी बनाएंगे। आज हम बनाने लगे हैं दम बिरयानी। कैसे बनानी है आज हम आपको बताते हैं किन किन चीज़ों की हमें ज़रूरत है। ये हमने कढ़ाई में तेल डाल दिया, 2 प्याज, प्याज को अब हम ब्राउन करेंगे। पहले अब हम इसमें डालेंगे खड़े मसाले, ये खड़ी पत्ता, दालचीनी और मोटी इलायची, ये डालते हैं। इसको अब हम हल्का सा और पकाएंगे। ये प्याज हमारा जो है ये देखें अब ब्राउन होना शुरू हो गया है। अदरक लहसुन का पेस्ट ये डालना है। अब हल्का सा इसको पका देना है। और अब हमने इसमें चिकन डालना है। बिस्मिल्लाह। चिकन को अब हम तकरीबन 5-7 मिनट पकाएंगे। इसकी तेल इसी में बुनाई करनी है, तकरीबन 5 मिनट करेंगे। 5 मिनट देखें हो गए हैं हमारा चिकन। अब हमने इसमें आलू डालने हैं, क्योंकि दम बिरयानी जो होती है उसमें आलू भी डलते हैं। ये हमने आलू काट लिए, ये डालेंगे। अब हम इसमें मसाले वगैरह डालते हैं। नमक डालेंगे, पिसी हुई लाल मिर्च, हल्दी, सड़ा मिर्च, इसको अब हम हल्का सा पकाएंगे इसमें, ताकि आलू जो हमारे उसको मसाले में अच्छी तरह भून जाए। 3 टमाटर जो हमने ऐसे काट लिए छोटे छोटे, ये डालते हैं। अब हम इसको कवर करके तकरीबन 5 मिनट के लिए टमाटर वगैरह हमारे जो अच्छी तरह गल गए हैं। अब हम इसमें दही डालते हैं। दही को अब हमने मीडियम आंच पे इसका पानी जो है निकाल लेना है। ये पानी हमारा अब देखें गर्म हो गया। अब ये चावल हमने तकरीबन आधा घंटा पहले भिगो दिए थे। अब हम चावलों को पहले डालते हैं। चावलों को हमने 70% जो है ना उबाल लेना है। अब हमने इसमें बिरयानी मसाला डालना है, पिसा हुआ ज़ीरा पाउडर, पिसा हुआ धनिया पाउडर, और गरम मसाला। अब हम इसमें चावल डालेंगे। चावल हमने 70% उबाल लिए थे। ये 11 दम के लिए हमने अब ये ब्राउन प्याज डालेंगे। सब्ज मिर्च, इसको हमने ऐसे काट लिया, दरमियान से कट लगा लिए। धनिया, येलो कलर, ऐसे मिक्स करके पानी में हल्का सा 5 मिनट के लिए हमने पहले आग इसकी तेज़ कर देनी है। और दम पे हमने ऐसे 5 मिनट के लिए हल्की सी तेज़ आंच पे पहले पकने देंगे। बाद में इसको हल्की आंच पे पकाएंगे 10 मिनट। अब हम 15 मिनट बाद देखते हैं। बिस्मिल्लाह। ये देखें माशाल्लाह हमारी बिरयानी दम बिरयानी है। ये चावल देखें, दम बिरयानी आप भी बनाएं, बहुत ही मज़ेदार टेस्टी बनती है। आप हमारी रेसिपी देखें, हमारा चैनल देखें, हमें लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में बताएं और हमें सब्सक्राइब